हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, क्या आपके भी सैमसंग के फोन में आवाज नहीं आ रही है? तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरीके से ठीक कर सकते हो, आज की इस नए वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने फोन में सेटिंग्स ऐप को ओपन कर लेना है। अब सेटिंग्स ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका कुछ इस तरीके से पेज देखने को मिल जाएगा। तो अगर यहाँ पर आपका इस तरीके से म्यूट या वाइब्रेट पर क्लिक होगा इस तरीके से, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको साउंड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इतना काम आपको यहाँ पर कर लेना है। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पर आपको वॉल्यूम का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर जो भी इस तरीके से कम होगा उसे आपको इस तरीके से बढ़ा के फुल कर देना है। इस तरीके से बढ़ा के फुल कर देना है। सारा को यहाँ पर आपको इस तरीके से बढ़ाकर फुल कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ से आपको थोड़ा सा बैक हो जाना है। अगर ये नोटिफिकेशन और सिस्टम वाला यहाँ पर ऑन नहीं हो रहा है तो यहाँ से आपको थोड़ा सा बैक होना है। और बैक होने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आप एक चीज और चेक कर लीजिएगा। स्क्रॉल करके यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब सेवा का ऑप्शन देखने को मिलता है। इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स, अगर आपका डू नॉट डिस्टर्ब यहाँ पर ऑन हो गया तो इसे आपको यहाँ पर ऑफ कर देना है। उसके बाद स्लीप मोड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो ये भी अगर ऑन है तो इसे भी ऑफ कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको इन सभी को ऑफ कर दीजिएगा। उसके बाद फिर से आपको वॉल्यूम के ऑप्शन पर आ जाना है। वॉल्यूम के ऑप्शन पर आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर नोटिफिकेशन को भी इस तरीके से ऑन कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा इस तरीके से, और सिस्टम को भी इस तरीके से बढ़ा दीजिएगा। यानी कि सारे के सारे को आपको इस तरीके से रखना है, यानी कि बढ़ा के सभी को यहाँ पर रखना है। उसके बाद यहाँ से आपको बैक हो जाना है। अब बैक होने के बाद फ्रेंड्स, अब आपके फोन पे कोई भी कॉल करेगा या आपको यूट्यूब से कोई भी वीडियो या कोई गाना सुनेंगे तो आवाज आएगी और आवाज आपको देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने सैमसंग के फोन में आवाज नहीं आ रही थी, वो प्रॉब्लम इस तरीके से आप ठीक कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये छोटी सी जानकारी, अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा।